गुड, नाउ टेक अ डीप ब्रेथ। बहुत दिनों से खांसी रुक ही नहीं रही है। ये ट्राई करो, आयुसास डबल स्ट्रेंथ कफ सिरप। ये लंबी चलने वाली खांसी पर काम करेगा? बिल्कुल, तुरंत काम करेगा। ये नेचुरल भी है, इफेक्टिव भी है, मेरी तरह। और डबल स्ट्रेंथ मेरी तरह। सो ट्रू। आयुसास डबल स्ट्रेंथ कफ सिरप, परसिस्टेंट कफ के लिए। आप भी ट्राई कीजिए।